Friends of class 3rd, welcome to English class. Children, today we are going to start our first chapter of Roots and Wings, that is, I Don't Have a Flower. Okay? In this story or in this chapter, we will know about an incident which is related to the flower. Okay? That's why its name is given, I Don't Have a Flower. Fine? One more thing I would like to tell you children, that I will explain this story in both languages. In English as well as in Hindi also, okay, so that you can't have any problem to understand the chapter. So before explaining the story, let me explain a short exercise which is given on the page number 11, that is get set. Let me read the question. Identify the flowers in the pictures. Write the correct letter in the circle. One has been done for you. See children, there are four flowers. There are four pictures of the flowers are given here. As you can see, one is in pink color, one is in white, then in red color, then in yellow color, right? और आप इन जो जो फ्लावर्स हैं आप इनको पहचानते भी होंगे, ये आपके घरों के आसपास भी होते होंगे, है ना? कुछ कुछ फ्लावर्स जो होंगे वो आपके घर में अवेलेबल भी होंगे, आपके गार्डन में, आपके घर में, आपके छत पर. ओके, तो यहाँ देख, सी चिल्ड्रन, हेयर देर आर द नेम्स आर ऑल्सो गिवन ऑफ दिस फ्लावर्स. एज यू कैन सी हेयर, हिबिस्कस, मैरीगोल्ड, क्रिसैंथेमम, जैस्मिन, दिज आर द फ्लावर्स एंड इट इज़ इन द सिक्वेंस. इन द ए इट इज़ रिटन हिबिस्कस, इन द ऑप्शन नंबर बी इट इज़ मैरी गोल्ड. तो वॉट यू टू डू, आपको क्या करना है कि आपको पहले तो आइडेंटिफाई करना है, इट मीन्स आपको पहचानना है कौन सी फ्लावर है ये. एंड देन आफ्टर, इफ़ यू गेट आइडेंटिफाइड, जैसे आपने पहचान लिया कि हाँ ये वाली ये फ्लावर है, जैसे हिबिस्कस ए, फोर्थ वाले को देख लो, ये बन चुका है, ऑलरेडी बना दिया गया है, ये कौन सी फ्लावर, मैरी गोल्ड. तो आप ये ढूंढो मैरीगोल्ड कौन से ऑप्शन में है, इट इज़ इन बी ऑप्शन ना. तो आप यहाँ क्या लिखोगे, बी, यू राइट हेयर बी. ओके, सी हेयर द फर्स्ट पिक्चर, इट इज़ ऑफ क्रिसैंथेमम. ओके, द नेम ऑफ द फ्लावर इज क्रिसैंथेमम. सो इन द वन यू विल राइट सी. व्हाट यू विल राइट, सी, ऑप्शन नंबर सी, यहाँ हो जाएगा आपका सी. फाइन, आप सर्कल के अंदर लिखोगे. एंड देन नाउ सेकेंड वन, जो वाइट फ्लावर है वो क्या है, दैट इज ऑफ जैस्मिन. एंड जैस्मिन इज इन द ऑप्शन नंबर डी. देन यू विल राइट डी. फाइन, एंड देन आफ्टर इन द थर्ड वन इट इज हिबिस्कस. रेड फ्लावर जो क्या है वो आपकी हिबिस्कस की फ्लावर है, एंड दैट इज इन द ऑप्शन नंबर ए. वेट, दिस इज योर डी, नॉट ओके, एंड दिस इज ए, इट इज इन द ऑप्शन नंबर ए, सो इट विल बी ए. ओके, डन. This is C, this is D, this is A, and it was already done. Marigold जो वो पहले से बन रखा था, so we don't have to do it. Fine. Now let's move to the story. Okay, and we will have fun. हम ये story पढ़ेंगे and then we will enjoy also. Okay. Let me start the story. There once lived a great Chinese emperor. He ruled his country fairly and wisely. See children, in this story we are going to study about a king. Okay, you can say emperor. Emperor means king. Okay, one who rules that area. Fine. So in this story we will study about a Chinese emperor. Okay, fine. As you can see in the picture also, see the person who is in the green dress, that is the Chinese emperor. Okay, he is the king of this the China. Okay, he ruled his country fairly and wisely. And this emperor, it is telling that जो ये emperor है वो अपनी country को कैसे rule करता था, very fairly and wisely. ये जो king था, ये जो emperor था, he was very much fair in his justice. Okay, and he was very much wise also. वो बहुत ही wise था, बहुत ही clever था, intelligent था. Okay, the people in his land were very happy, but the wise emperor was growing old, and he began to worry about finding a good successor. He asked his advisors for help, but no one could think of a good solution. See children, here is the king, which is in a green dress, and some people are there. They are the people who live in his country, है ना? यही लोग हैं, and इनके बारे में बातें की जा रही है, that they were very much happy. The people were very much happy with their king because they were having a wise king, and that king was very much fair in his justice also. That's why they were happy, है ना? But the problem was that king was becoming old. He was growing old. वो बूढ़ा हो रहा था, और अब बूढ़ा हो रहा था, उसे टेंशन थी कि मेरे बाद कौन राजा बनेगा, मेरे इस
और राज को कौन संभालेगा, है ना, कौन यहाँ की देखभाल करेगा, मेरे पेपर की कौन देखभाल करेगा। ही वॉज वेरी मच वरीड अबाउट दैट, अबाउट फाइंडिंग अ गुड सक्सेसर। सक्सेसर मीन्स जो उसके बाद बनने वाला जो भी राजा होगा, दैट विल बी कॉल्ड अ सक्सेसर। फाइन, देन वॉट हैपेंड, ही आस्क्ड हिज एडवाइजर्स। एज यू ऑल नो दैट देयर यूज टू बी मेनी एडवाइजर्स इन द कोर्ट ऑफ अ किंग, है ना, किंग के जो कोर्ट होते हैं, दरबार होते हैं, उसमें बहुत सारे एडवाइजर्स होते हैं, बहुत सारे मंत्री होते हैं, देयर वर सो मेनी मिनिस्टर्स। तो उन क्या करते हैं, किंग उनसे अपनी सजेशन उनसे मांगते हैं, अपनी बातों को, अपनी प्रॉब्लम को रखते हैं, एंड देन ही जस्ट आस्क फ्रॉम सजेशंस फ्रॉम देम, है ना। तो उसने अपने एडवाइजर से क्या मांगा, सजेशन मांगा कि इसका क्या सोल्यूशन होना चाहिए, बट किसी के पास कोई सोल्यूशन नहीं था, किसी के पास कोई ऑप्शन नहीं था कि किसे किंग बनाया जाए, बिकॉज उनकी नज़र में कोई ऐसा इंसान था ही नहीं, कोई ऐसा था नहीं जो यहाँ का किंग बन सके। ओके, देन नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पैराग्राफ। वन इवनिंग द एम्पेरर वॉज वॉकिंग इन हिज ब्यूटिफुल गार्डन एज ही टेंडेड टू द फ्लावर्स दैट ही हैड सो लविंगली ग्रोन एन आइडिया अकर टू द हिम। वॉट हैपेंड चिल्ड्रेन, एक बार की बात है, क्या होता है शाम के टाइम में, जैसे कि इवनिंग टाइम में क्या करते हैं आप बच्चे, तो खेलने जाते हो, बड़े लोग क्या करते हैं वो टहलते हैं, है ना। तो शाम का टाइम हो रहा था, ये जो एम्पेरर है ना वो कहाँ गए थे, वो ही वॉज वॉकिंग इन हिज ब्यूटिफुल गार्डन। गार्डन तो ऐसे ही ब्यूटीफुल होता है ना, ब्यूटीफुल इज वॉट, दैट इज योर एडजेक्टिव। तो जो एम्पायर है, वेल ही वॉज वॉकिंग वेल इन द गार्डन, देन वाट ही थाउट, देर वॉज एन आइडिया इन हिज माइंड, एक आइडिया उसके दिमाग में आता है, और वट वॉज दैट आइडिया, एज इट टेंडेड टू द फ्लावर दैट ही हैड सो लविंगली ग्रोन एन आइडिया कर टू हिम। जैसे वो उसने देखा ये जो फ्लावर्स है वो बड़ा ही अच्छे से खिल उठे, तो उसके दिमाग में एक आइडिया आता है कि कैसे मैं सक्सेसर ढूंढ सकता हूँ, कैसे मैं नेक्स्ट जो किंग होने वाला है उसे मैं ढूंढ सकता हूँ। देन वाट ही थाउट, देखो वो क्या करता है, द नेक्स्ट डे ही अनाउंस दैट फ्लावर सीड्स वुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड एट द एम्पायरर्स कैसल। कैसल मीन्स महल। ओके, उसने क्या अनाउंसमेंट करवाई कि महल में, ठीक है, क्या बटेगा, देर विल बी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सीड्स, वो भी फ्लावर की सीड्स। ओके, एज यू कैन सी, ये जो यहाँ पर है ना, ये क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रही है वही सीड्स की डिस्ट्रीब्यूशन की हो रही है, अनाउंसमेंट हो रही है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है यहाँ पर। एनी वन कुड टेक अ सीड एंड ब्रिंग इट बैक आफ्टर ही हैड ग्रोन इन टू अ प्लांट एंड फ्लावर्ड। वट वॉज दैट अनाउंसमेंट, दैट जस्ट कम एंड टेक द सीड्स एंड देन जस्ट मेक देम ग्रो इन अ ब्यूटिफुल फ्लावर। उसे क्या करना है, आपको फ्लावर में ग्रो करना है, सीड्स को ले जाइए और इसे वापस कब लेकर आना, जब ये फ्लावर अच्छा सा फ्लावर निकला है इसे, तब आपको वापस लाकर वहाँ वापस लाना है, ठीक है। मेनी पीपल केम एंड टूक अवे द सीड्स। केम इज़ वॉट, दिस इज द पास्ट फॉर्म ऑफ कम, राइट। केम इज़ वॉट, दैट इज द पास्ट फॉर्म ऑफ कम, टूक दिस इज ऑल्सो द पास्ट फॉर्म ऑफ टेक। ओके, तो बहुत सारे लोगों ने क्या किया, वो लोग आए एंड देन दे टुक अवे द सीड्स, उन्होंने सीड्स लिया, मतलब बीज, बीज वो अगर बोएंगे मिट्टी में तभी तो वो फ्लावर निकलेगी, है ना, उन्होंने सीड्स लिया। अमंग देम वॉज अ यंग बॉय चैंग हु लव्ड ग्रोइंग फ्लावर्स। ही वॉज श्योर दैट हिज फ्लावर्स वुड बी द मोस्ट ब्यूटिफुल। एंड अमंग दोज पीपल देर वॉज अ बॉय हुज नेम वॉज चैंग एंड दैट वॉज वेरी मच यंग, मतलब ही वॉज वेरी स्मॉल एंड हु लव्ड ग्रोइंग फ्लावर्स, और उसे ना फ्लावर्स को ग्रो करना बहुत ही पसंद था। ओके, तो एंड ही वॉज श्योर दैट जो उसका जो फ्लावर होगा ना सबसे ब्यूटीफुल होगा, सबसे सब पूरे मतलब लोगों के बीच में सबसे ब्यूटीफुल फ्लावर किसका होगा, उस चैंग का होगा, ही वॉज श्योर। अब देखो क्या होता है, नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट पैराग्राफ। ही सोड द सीड इन अ सिल्वर पॉट एंड लुकड आफ्टर इट डे एंड नाइट। सी देयर इज अ बॉय इन येलो ड्रेस एंड ही इज चैंग, यही है वो लड़का, ठीक है, चैंग। डे नाइट स्ट्रेंजली ही सीड डिड नॉट फ्लावर, और क्या करता है वो पूरी मेहनत करना शुरू कर देता है। ही जस्ट स्टार्टेड सोइंग द सीड्स एंड इन अ सिल्वर पॉट। उसने क्या किया, कोई नॉर्मल सी पॉट में नहीं लगाया, मिट्टी के पॉट में नहीं लगाया, उसने एक सिल्वर की पॉट में लगाया। एंड देन उसने क्या किया, उसकी दिन रात देखभाल करना शुरू कर दिया। ओके, पूरे जोर शोर से वो लग गया। Strangely the seed did not flower, but दुख की बात है ना कि वो फ्लावर निकले ही नहीं। जा अब क्या होगा, देखते हैं क्या होता है। Soon the emperor wanted to see the flowers. All the people who had taken seeds lined up outside the castle. All of them had plants with the most beautiful flowers. अब क्या होती है, कुछ दिनों के बाद जो वो emperor है ना,
वो चाहते थे कि अब जो भी लोगों ने सीड्स लिया वो अपने अपनी फ्लावर मेरे पास लेकर आए। सारे लोगों ने तो लिया, सारे लोग क्या किए, अपने अपने फ्लावर के साथ आ गए और वो लाइनअप हो गए। और कहाँ वो हो गए, वो लोग कैसल के बाहर, मतलब महल के बाहर। और सबके पास क्या थी, अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर वाली फ्लावर थी, बट चैंग के पास तो थी नहीं ना। क्यों? क्योंकि उसकी जो सीट थी उससे फ्लावर निकला ही नहीं। अब क्यों नहीं निकला आगे पता चलेगा हमें। नाउ कम टू द नेक्स्ट पेज। द लिटिल बॉय वॉज वेरी सैड। अ फ्यू डेज बैक हिज फ्रेंड्स हैड टोल्ड हिम टू टेक अ फ्लावरिंग प्लांट फ्रॉम एल्सवेयर। एंड दैट लिटिल बॉय, हु वॉज दैट लिटिल बॉय? चैंग। एंड ही वॉज वेरी सैड। अब उसे, अब अगर आप दिन रात मेहनत करोगे और उसमें से अगर फ्लावर नहीं निकलता तो आपको दुख होता है ना। अगर आप भी ऐसा करते हो तो आप भी सैड हो जाओगे ना, होते हो ना, हर लोग सैड हो जाते। तो ये जो चैंग है ना, वो भी सैड हो गया बच्चा। अच्छा अब क्या होगा? कुछ दिनों के बाद उसके फ्रेंड ने क्या सजेशन दिया, दे हिज वन ऑफ हिज फ्रेंड्स सजेस्टेड हिम दैट जस्ट टेक अ फ्लावरिंग प्लांट फ्रॉम एल्सवेयर। इट मीन्स मतलब कोई और प्लांट लेकर, कोई फ्लावरिंग प्लांट लेकर चले जाओ, कोई भी, थोड़ी ना राजा को पता चलने वाला है। उसने सोचा कि जाओ ना कुछ भी लेकर चले जाओ, बोलना कि हाँ यही फ्लावर निकला इसमें से, थोड़ी राजा पहचान पाएंगे तुम्हें। बट उसे ऐसा लगा ना, वो लगा कि नहीं मुझे झूठ नहीं बोलना चाहिए। हाउएवर हिज फादर हैड टोल्ड हिम यू हैव ट्राइड योर बेस्ट। देखो उसके फादर ने भी कहा कि नहीं जो तुमने किया है वो उसे बताओ राजा को, झूठ नहीं बोलना है। नाउ यू मस्ट टेक द पॉट टू द एम्परर एंड टेल हिम द ट्रूथ। उसके फादर ने क्या बोला कि तुमने बहुत ही मेहनत की है, यू हैव ट्राइड योर बेस्ट, तुमने अब जितना तुमसे हो सका तुमने तो किया बच्चा। अब तुम क्या करो, जस्ट गो टू द एम्परर एंड जस्ट टेल ऑल द ट्रूथ। जाओ और सारी बातों जो भी सच है वो बता दो कि हाँ तुमने सब कुछ किया बट उससे फ्लावर नहीं निकला, बिकॉज इट्स नॉट योर फॉल्ट। अब देखो क्या होता है। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट पैराग्राफ। नाउ द एम्परर एडमायर्ड ऑल द फ्लावर्स टिल ही केम टू द बॉयज पॉट। वेयर इज द फ्लावर, ही आस्क्ड। अब क्या होती है, द एम्पायर स्टार्टेड सीइंग ऑल द फ्लावर्स। जो भी लोग पीपल जो थे वहाँ के, जो लाइंड अप हो गए थे, फिर सबकी उसने फ्लावर्स देखी, सारे सुंदर सुंदर फ्लावर्स थे। अब जैसे ही वो जैक चैंग के पास आता है, वो किंग आते हैं, बॉय यहाँ कौन है, चैंग है ना, जब उसके पॉट के पास आते हैं तो उन्होंने देखा कि देर वॉज नो एनी फ्लावर। देन वाट ही आस्ट, द किंग आस्ट फ्रॉम दैट बॉय दैट वेयर इज द फ्लावर, कहाँ गए तुम्हारे फूल। नाउ कम टू द नेक्स्ट पैराग्राफ। चैंग सैडली टोल्ड हिम दैट ऑल्दो ही हैड लुक्ड आफ्टर द सीड एज बेस्ट एज ही कुड, इट डिड नॉट ग्रो इन टू अ प्लांट, सो देर वर नो फ्लावर्स आइदर। नाउ चैंग सेड हिम दैट, बड़ा ही वॉज वेरी मच सैड, एंड सैडली ही सेड दैट ही हैड लुक्ड आफ्टर द सीड एज बेस्ट एज ही कुड। उसने पूरी मेहनत के साथ उस सीड्स का, उस बीज का देखभाल किया, लेकिन क्या हुआ, इट डिड नॉट ग्रो इन टू अ प्लांट, इससे कुछ निकला ही नहीं, प्लांट निकला ही नहीं। अब प्लांट नहीं निकला तो फ्लावर कहाँ से आएंगे, सो दे वर नो फ्लावर्स आइदर। प्लांट ही नहीं निकला और प्लांट नहीं निकला तो फ्लावर्स भी नहीं इसमें। एंड ही वॉज वेरी मच सैड। वो जो ये सारी बातें जब बोल रहा था ना, वो बड़ा ही मायूस होकर बोल रहा था। नाउ मूविंग टू द लास्ट पैराग्राफ। टू एवरी वंस अमेजमेंट द एम्परर हक्ड चैंग। अब देखो क्या हो गया, ओह भाई साहब, यहाँ तो सब कुछ मतलब सब कुछ बदल ही गया, पलट गया, देखो उल्टा हो रखा है। किंग को तो जिसने फ्लावर्स लाए उसके उसे अप्रिशिएट करना चाहिए था ना, उसे हक करना चाहिए था, बट यहाँ तो उल्टा हो रखा है, क्या हो गया। तो देखो बच्चों यहाँ क्या होता है, सब लोग शॉक्ड हो गए। अमेजमेंट मीन्स अ फीलिंग ऑफ ग्रेट सरप्राइज। एवरी वन वॉज सरप्राइज। वाई दे वर सरप्राइज, वेन दे सॉ दैट द एम्परर हक दैट बॉय एंड दैट हुआ दैट बॉय चैंग। चैंग को जब एम्परर ने हक किया, गले लगा लिया, तो एवरी वन वॉज शॉक्ड, दे वर सरप्राइज। ही सेड यू विल बी द किंग आफ्टर मी, ही सेड हु इज ही हेयर, ही रिफर्स टू द किंग और एम्पायर यू कैन से, ओके। देन किंग सेड यू विल बी द किंग आफ्टर मी, मतलब मेरे बाद जो किंग कौन बनेगा, तुम बनोगे। चैंग को बोला किंग ने, यू आर द ओनली वन हु हैज बीन ऑनेस्ट, नन ऑफ द सीड्स कुड हैव फ्लावर्ड बिकॉज दे ऑल हैड बीन बॉयल्ड। किंग ने क्या बोला कि यू आर द ओनली वन, तुम ही एक, यू आर द ओनली पर्सन हु हैज़ टोल्ड मी द ट्रूथ, हु वॉज वेरी मच ऑनेस्ट हेयर। उसने बोला कि जितने लोग जो भी आए यहाँ फ्लावर्स लेके, उनमें से सिर्फ तुम ही एक ऐसे इंसान हो जो ऑनेस्ट हो, जो जिसने सच बताया। यू आर द ओनली वन हु इज़ ऑनेस्ट हेयर, ओके। बिकॉज क्यों, क्योंकि
क्योंकि जो भी मैंने सीड्स दी थी, नन ऑफ द सीड्स कुड हैव फ्लावर्ड बिकॉज दे ऑल हैड बिन बॉयल्ड. द सीड्स विच आई हैड डिस्ट्रीब्यूटेड दे वर बॉयल्ड. किंग ने बोला जो भी मैंने सीड्स डिस्ट्रीब्यूट किया था वो सारे बॉयल कर दिया था मैंने, और इससे और बॉयल किए हुए सीड्स से कभी फ्लावर निकलेंगे? नहीं निकलेंगे. इट मीन्स द पीपल वर लायर. सारे लोगों ने क्या कहा था, झूठ बोल रखा था. उन्होंने जो भी फ्लावर्स लाया था वो क्या था, झूठा था. मतलब उन्होंने कोई और फ्लावर्स उठा कर ले आया था. एंड ऑनली चैंग वॉज द पर्सन हु वॉज ऑनेस्ट हियर. दैट्स वाई द किंग बिकेम वेरी हैप्पी एंड देन ही हग्ड हिम. सो चिल्ड्रेन, दिस वॉज योर स्टोरी. सो वाट हैव यू लर्न फ्रॉम द स्टोरी? दैट वी शुड नेवर टेल द लाई. ओके, वी शुड ऑलवेज टेल द ट्रूथ. वी शुड बी ऑलवेज ऑनेस्ट. हमें हमेशा ऑनेस्ट रहना चाहिए, चाहे हमारा कितना भी नुकसान हो रहा हो. क्यों? क्योंकि शायद हमारी भगवान हमारी इम्तिहान ले रहा हो. आप कहते हो ना गॉड हमारे एग्जाम लेते रहते हैं हमेशा, तो शायद उस वक्त भी एग्जाम ले रहा हो, है ना? जैसे किंग ने यहाँ एग्जाम लिया इन लोगों की. तो आप अगर ऑनेस्ट रहोगे तो आपकी जो भी प्रॉब्लम है ना वो सॉल्व हो जाएगी. अब अगर देखो, सब लोगों ने झूठ बोला बट चैंग ने सिर्फ सच बोला, है ना? तो किंग किससे खुश हुए, लोगों से या फिर चैंग से? चैंग से ना. सो दैट्स वाई यू शुड बी ऑनेस्ट. ओके, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम हो आपको ऑनेस्ट होने चाहिए. फाइन, सो दिस वॉज द स्टोरी. दिस वॉज वेरी मच इंटरेस्टिंग स्टोरी, राइट? ओके, इफ़ यू हैव इन्जॉयड द स्टोरी देन जस्ट कमेंट मी डाउन. अगर मज़ा आया स्टोरी सुनकर, इन्जॉय किया आपने, तो कमेंट में आप लिखो. ओके, सो चिल्ड्रेन, दिस वॉज द फर्स्ट पार्ट. ओके, फर्स्ट पार्ट ये रहेगा आपका, और सेकेंड पार्ट में मैं आपको एक्सरसाइज एक्सप्लेन करूँगी. जो भी एक्सरसाइज दिए गए ना, आई विल एक्सप्लेन इन दैट वीडियो, बिकॉज वीडियो जो है ना लंबी हो जाएगी.